हे गाइस, तो आगे हम मोटर चेक करने वाले हैं। आप लोग देख सकते हो, कैसे चेक करता हूँ मैं। तो अभी जल चुकी है गाइस, पूरी तरीके से धुआं निकल रहा है इससे, आप लोग देख सकते हो। फिर एक बार दिखाता हूँ मैं गाइस, आपको लगा के और पड़ेगा। आप लोग देखिए, अरे भाई ये क्या हुआ।